नहीं, यह कोई बटरफ्लाई नहीं है, यह हल्दी है। आपके घर में जो हल्दी है वह कुछ ऐसी होती है। इसी हल्दी का पाउडर बनाकर हम खाने में इस्तेमाल करते हैं। यह हल्दी मैंने मेरे टेरेस गार्डन में उगाई है। सूखी हल्दी की तुलना में कच्ची हल्दी कई गुणों और सेहत लाभ से भरपूर होती है। यदि आप सर्दी के मौसम में होने वाली छोटी-मोटी शारीरिक समस्याओं से बचे रहना चाहते हैं, तो कच्ची हल्दी का सेवन जरूर करें।